एक किसान अपनी पुरानी कुर्सी पर बैठकर रोज एक छोटे से तोते से बात करता था। वह उसे कहानियां सुनाता और तोता अपनी नन्ही सी आवाज में जवाब देता। किसान के लिए वह सिर्फ एक पक्षी नहीं बल्कि एक सच्चा दोस्त था। एक दिन किसान बीमार पड़ गया और बोल भी नहीं पा रहा था। उस दिन तोता भी चुप हो गया। वह किसान के सिरहाने बैठकर उसे देखता रहता, जैसे उसकी देखभाल कर रहा हो। कुछ दिनों बाद जब किसान ठीक हुआ और कुर्सी पर बैठकर मुस्कुराया, तोता अचानक जोर से बोला, किसान के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।